أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا ومن يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا ومن واو یہ تو ہماری زبان کا کلمہ شب و روز لیل و نہار یہ کلمہ واو استعمال کرتے ہیں ہاں من یہ عربی مبین ہی کا ہے 1.5 میں سے ہے بار بار آنے والا کلمہ ہے ہر صفحے پہ ایک دو دفعہ آتا ہے یہدی شروع میں یا لگ گیا تو یہ تو ہم نے پڑھا یا تا الف نون کلمے کے شروع میں لگ جائے تو اس کا ترجمہ زمانہ حال میں کرتے ہیں یا زمانہ مستقبل میں باقی تو کلمہ وہی رہ گیا جو ہم اردو میں بھی استعمال کیا ہدا یہدی ہدایتن ہدایت کا کلمہ ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں ہدا اس نے ہدایت دی یہدی وہ ہدایت دیتا ہے یا دے تہدی تم ہدایت دیتے ہو اہدی اور نہدی ہم من یہدی اللہ من جسے من کون یا جسے دونوں معنی میں استعمال ہوتا ہے جو سیاق و سباق ہے اس کے مطابق اسے استعمال کرنا ہے جسے ہدایت دیتا ہے یا دے گا اللہ اللہ جسے اللہ ہدایت دیتے ہیں فہو الفا جی یہ تو بار بار آنے والا ہے اور ہوا یہ بھی بار بار آنے والا کلمہ ہے وہ ہستی جسے اللہ ہدایت دے دے بس وہ ہے المہتدی الف لام کر دیا خاص کرنے کے لیے اور میم تو والے کے معنی میں ہوتا ہے وہ ہے ہدایت لینے والا دوسرے کو ہدایت نہیں ملتی مَن یَهْدِ اللَّهُ جسے اللہ ہدایت دیتے ہیں فَهُوَ الْمُهْتَدِ بس وہ ہدایت والا ہے وہ من جو یا کون یُدْلِل اور جسے اللہ گمراہ کر دے اردو کا کلمہ ہے ضلالت ضلّ وہ گمراہ ہوا یُدِلُّ وہ گمراہ ہوتا ہے یا ہوگا دلالتن یہ عربی میں گول تے کے ساتھ لکھا دلالہ اور اردو میں ہم کھلی تے کے ساتھ ضلالت کا کلمہ استعمال کرتے ہیں کلمہ وہ ایک ہی ہے جس نے اپنی راہ گم کر دی وَمَنْ يُدْلِلْ جسے گمراہ کر دیتا ہے وہ فَلَنْ فَلَنْ اچھا اس میں یا تو کلمہ آتا ہے سمہ یا آتا ہے فا دونوں کے معنی پھر ہوتے ہیں اور دونوں میں فرق یہ ہے جہاں فا آجے اس کے مطلب فوراً ہی ایسا ہے اس کے بعد فوراً ہی سمہ کے اندر تراخی ہوتی ہے کچھ دیر کے بعد وہ کام ہوتا ہے یہاں سمہ نہیں آیا پھر کہا ہے فوراً ہی فا کا کلمہ استعمال ہوا ہے ادھر اللہ نے اسے گمراہ کیا فلن فا پس لن یہ ہرگز وہ ہم نے کہیں پڑھا ہوگا لا لم لن لم یہ سارے کلمات نفی کے لیے استعمال ہوتے ہیں نہیں کے لیے یا مستقبل میں نفی کے لیے استعمال ہوتا ہے لم ماضی میں نفی کے لیے استعمال ہوتا ہے اور لا
मना करने के लिए और नफी के लिए इस्तेमाल होता है, ये हमने पढ़ा था। और कल भी कभी कलमा माँ भी इस्तेमाल होता है नफी के लिए, माँ नाफिया भी आता है। तो नफी के लिए मुख्तलिफ चीज़ें हैं जो हम बार बार पढ़ रहे हैं। फलन, लन लग गया है तो इसका मतलब मुस्तकबिल है, तो नहीं पाएगा। फलन पस नहीं, तजिदू तुम नहीं पाओगे, वाजादा उसने पाया, यजिदू वो पाता है या पाएगा। और वजूद का कलमा तो उर्दू में भी इसी तरह इस्तेमाल करते। या ता तो सिर्फ तर्जमा करते हुए बताना है कि ज़माना कौन सा इस्तेमाल करना है, बाकी तो हमारी ज़बान का कलमा था। फलन तजिदा तो आप न पाएंगे, लहुम लाम के लिए और हम उन सब के लिए, आप न पाएंगे उन सब के लिए। ये लाम का कलमा भी दो तरह का आता है, या तो ये लामे लाजम होता है लिखा ऐसे ही जाता है, या यह लामे तालील होता है लिखा ऐसे ही जाता है। या तो उसके मानी यकीनन हैं या उसके मानी के लिए हैं, लिखा ऐसे ही जाएगा। हाँ, सियाक व सबाक बता देगा कि इसका तर्जमा के लिए करना है या यकीनन करना है। और उसकी पड़ताल क्या है? पड़ताल यह है कि अगर आपने गलत तर्जमा कर दिया तो उर्दू का जुमला बन ही नहीं सकता, सिरे से नहीं बनेगा। ठीक तर्जमा करेंगे तो उर्दू का जुमला बनेगा। फलन तजीद लहुम, आप नहीं पाएंगे उनके लिए औलिया। उर्दू का कलमा वली की जमा औलिया। वली किसे कहते हैं? नहीं वैसे उर्दू में जो इस्तेमाल होता है, ऐसा दोस्त जो सारी बिगड़ियां बना सकता हो, कारसाज, उन मन में वली होता है। तो कारसाज तो अल्लाह ही है ना, अल्लाह पूरी एहतियात बरते हैं कि अपना तस्करा करके फिर दूसरे की बात कहते हैं, कहीं शक भी मुबतला ना हो जाए, शिर्क की तरफ लोग जा ही ना सके। देखिए, फलन तजीद लहुम औलिया, तुम नहीं पाओगे उनके सरप्रस्त, नहीं पाओगे कारसाज, नहीं पाओगे उनके दोस्त। वली दोस्त होता ना, नहीं पाओगे तुम उनके दोस्त। मिन दूने ही, मिन दून सवाए ही उसके, उस अल्लाह के सिवा तुम उनका कोई दोस्त ना पाओगे। दोस्त तो है ही वो ही, कारसाज तो है ही वो, सरप्रस्त तो है ही वो, उसके अलावा तो कोई है ही नहीं। तो अगर वो जो सरप्रस्त है वही गुमराह कर दे तो हदायत कहीं से कोई पा सकता है? पहले रुक के इसको ना पढ़ लें, फिर आगे पढ़ लेंगे। अल्लाह जल्ला शानहू ने इंसानों को पैदा किया तो उनको ये भी बताया कि तुमने ज़िंदगी किस तरह गुजारनी, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह एक आदमी कार बनाता है तो कार बनाने के बाद वो ही बता सकता है ना कि इसके कहाँ पेट्रोल डालना है, कहाँ मोबाइल डालना है, कहाँ पानी डालना है, कि कोई और भी बता सकता है? जिसने बनाया है उसी को पता है। बज़ाहर दूसरे के बस का रोग है ही नहीं कि वो बता सके कि इस इंजन को बनाया किस तरह गया है। उसका साइंटिस्ट जो है उसी ने बताना है, उसका खालिक जो है, जो उसका मौजिद है उसी ने बताना है। वो बताता है कि मैंने इसके अंदर चलने के लिए जो इंजन बनाया है वो मुख्तलिफ गरारियों से चलता है और गरारियों के दंदाने आपस में यूं फंसे होते हैं, जब ये चलते हैं तो रॉड जो होता है रोटेट होता है, जो उसका तल्लक पहियों से लगता है जिसने उनको चलाना होता है। जब ये गरारियां अंदर चलती हैं तो ज़ाहिर आपस में रगड़ लगती है, जब रगड़ लगेगी इस फ्रिक्शन की वजह से हीट पैदा होगी,
इस हीट के पैदा होने से असूल की बात है कि लोहा की चीज़ें फैलती हैं और सर्दी की वजह से सुकड़ती। जब हीट पैदा हो जाएगी तो ये गरारियाँ जिसके अंदर यूं फंसी हुई हैं, इसके अंदर अगर फैलाव हो आ जाए हीट की वजह से, ये फैल जाएं तो गाड़ी चलेगी कि वहीं पे जैम हो जाएगी? जैम हो जाएगी। वो कहता कि चलेगी तो ये मैंने इसके आखिरी हिस्से में एक जगह बनाई है, इसमें पेट्रोल डालना। ये जो जगह है ये इंजन के ऊपर मैंने एक खाली जगह बनाई हुई है, इसका खोलना और इसके अंदर मोबिलाइल डाल देना। ये मोबिलाइल जो डालोगे उसकी फ्रिक्शन को कम करेगा, ये रगड़ जो पैदा होती है इसको कम करेगा, इससे हीट कम पैदा होगी लेकिन फिर भी होगी। उसके लिए मैंने रेडिएटर का एक निज़ाम बनाया है, तुम इसमें पानी डालना और एक पंखा भी लगा दिया है ताकि ये इंजन हीट अप ना हो और गरारियाँ का जो लोहे की बनी हुई हैं वो फैले ना। फैल गई तो ये जैम हो जाएगी, तुम्हारी गाड़ी नहीं चलेगी। ये कौन बता सकता है वैसे? और वो बताता भी है, लिख कर भी देता है जब किताब छापता है अपनी, और उसके साथ कैटलॉग के साथ साथ वो डिमॉन्स्ट्रेट करके भी बताता है। अल्लाह ने भी लोगों को बनाया, बनाने के वही उसकी मशीनरियों को जानता है। कौन सा जुमला ये इसे खुश कर सकता है, कौन सा जुमला इसे नाराज़ कर सकता है, किस तल्लक की बुनियाद पर ये कुर्बानियाँ देता है और किस तल्लक की बुनियाद पर ये दुश्मनियों पर उतर आता है, कौन सी खुराक इसको देनी है और कौन सी खुराक इसके लिए ठीक नहीं है, कौन सी खुराक खाएगा, तो इसे तो नहीं पता लेकिन हमने उसके अंदर ऐसी चीज़ें रखी हुई हैं कि इनकी सोच के धारे को ख़राब कर देगी। उसने वो हराम चीज़ों को इसलिए कह दिया कि ये मत इस्तेमाल कर, ये वही बता सकता है ना। तो उस करीम ने दुनिया में आने से पहले वो ज़ाब्ता हयात ज़िंदगी गुजारने का तरीका करीना जो है वो लोहे महफूज पर पहले लिख दिया। फिर जिस जिस तरह लोग आते गए दुनिया में, यानी अल्लाह भेजता गया, उसी तरह अंबिया भी भेजे ताकि वो डिमॉन्स्ट्रेट करके बताएं कि अल्लाह के अहकाम के ऊपर इस तरह अमल करना। और अल्लाह कितने करीम हैं कि दुनिया में सबसे पहले जो हस्ती भेजी वो भी एक नबी अल्लाह हज़रत आदम थे, ताकि कोई शख्स ये ना कहे कि अल्लाह तेरी दुनिया में गया था और एक सांस लिया था मैंने, उस वक्त तेरी हदायत बताने वाला और डिमॉन्स्ट्रेट करके दिखाने वाला कोई नहीं था, ये कोई कह ही नहीं सकता। पहले वो भेजे फिर मखलूक दूसरी भेजी जिसने उसके ऊपर अमल करना था। वक्त के साथ साथ वो अल-कुरान जो के लोहे महफूज पे था, उससे पहले अल्लाह जल्ला शानू ने बैतुल इज़्ज़ा में उतारा और जबरील अमीन वहाँ से नीचे लेकर आते रहे, क्योंकि जहाँ पे कुरान लोहे महफूज पर है जबरील अमीन की कुव्वत नहीं है वहाँ तक जा सके। वो तो कोई मोहम्मद रसूलुल्लाह होंगे तो वो मेराज पर जाएँगे ना, तो जबरील अमीन तो जा नहीं सकते, ऊपर से जबरील अमीन ही ने तो लेकर आना था, तो इसलिए उसे बैतुल इज़्ज़ा में रखा और अल्लाह ही के हुक्म से ये हज़रत आदम पे भेज दो, ये नूह पे भेज दो, ये इब्राहिम पे भेज दो, ये पैगाम इतना हिस्सा फलां पे भेज दो, फलां पे भेज दो, और जब हमारा हबीब आएगा तो फिर ये वाला हिस्सा भेज देना नीचे जो कि पूरी की पूरी हदायत हो। ये किताब तो किताब हदायत है, तस्लीम करते हैं, लेकिन बड़ी अजीब ये इसके सारे काम ही मौजज़ाती, सारे काम ही मौजज़ाती। ये किताब कहती है कि ये सिर्फ उनको हदायत देती है जो तकवे की रवश को अपनाते हैं, दूसरों को हदायत नहीं देती। असूल की बात ये है कि जहाँ कहीं पर इंस्ट्रक्शंस लिखी हूँ
ज़िंदगी गुजारने का तरीका, करीना, सलीका लिखा हो, जिस ज़बान में भी है, अगर आपको वो ज़बान आ गई है, गौर फिक्र से आपने उसे अच्छी तरह पढ़ लिया है, तो वो हदायत आपको मिल जानी चाहिए ना। लेकिन वो किताबें जिनके बारे में आपकी ये राय है, वो मौजज़ाती किताबें नहीं हैं, ये मौजज़ाती किताब है, ये अल्लाह की भेजी हुई। ये तो सिर्फ अहले तक्वा को हदायत देती है, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फीही, इसमें तो कोई शक है ही नहीं। जितने ज़ोर से ये बात कही है, फीही से पहले भी तीन नकात लिखे होते हैं, फीही के बाद भी लिखे होते हैं, और साइट पे मुआनका का कलमा लिखा होता है हाशिए में। जितनी ज़ोर से ये कहा है ना, हुक्म दिया है कि ला रैब, इसमें शक नहीं है, इतनी ही ज़ोर से अगली बात भी के ऊपर भी ये हुक्म है कि ला रैब हुदन लिलमुत्तकीन, ये हदायत देती है सिर्फ मुत्तकियों को। जो ये पहले रवश अपना लें कि मैं तो मखलूक हूँ, मेरा बनाने वाला खालिक वो है, उसको पता है कि मुझे ज़िंदगी कैसे गुजारनी चाहिए, तो जो मुझे रास्ता वो बताएगा या उसका भेजा हुआ नुमाइंदा बताएगा, मैंने तो उस रास्ते पे चलना है। जब ये फैसला अपनी आज़ाद मर्जी से ये इंसान करेगा, तो इंसान के अंदर तमीज़ की कुव्वत इसलिए रख दी है, वरना बाकी सारी चीज़ें वही हैं जो आम हैवानों में होती हैं, जानवरों में होती हैं। खाते पीते हम भी हैं, खाते पीते वो भी, नस्ल वो भी बढ़ाते हैं, नस्ल हम भी बढ़ाते हैं, वक्त गुजरने के साथ वो भी मर जाते हैं, हम भी मर जाते हैं, जिस्मानी तौर पे कोई फ़र्क नहीं है, सिवाय इसके उसने हमें तमीज़ की कुव्वत अता कर दी। ये अच्छा है, ये बुरा है, ये ठीक है, ये गलत है, परखने के लिए दिमाग दिया है जो हक और बातिल के दरमियान तमीज़ करने की सलाहियत रखता है। ना कोई बात समझा सका जी? अब आज़ाद मर्ज़ी के साथ अगर कोई ये फ़ैसला करेगा, अपनी आज़ाद मर्ज़ी के साथ, कि मैंने अल्लाह ही की हदायत लेनी है, उसका रसूल जो हमें बताएगा हमने उस रास्ते पर चलना है, वही हदायत याफ्ता होगा, दूसरा नहीं हो सकता। क्योंकि तक्वा की तारीफ ही ये है कि कोई आदमी हर काम करने से पहले जब वो ये फ़ैसला कर लेता है कि अल्लाह जी हर काम तो मैंने आपसे पूछकर करना है, आपके हबीब से पूछकर करना है। फ़र्ज़ कीजिए कि आपने, मैं उस मिसाल को फैला के ज़रा बताना चाहता हूँ, फ़र्ज़ कीजिए आपने पूछा अल्लाह से कि ऐ अल्लाह दुनिया में मुझे ज़रूरत पड़ गई ये काम करने की, कर लूँ, इसमें आपको मज़ा बड़ा आता हो, इसमें फ़ायदा बड़ा हो, और आप अल्लाह से कहें कि अल्लाह ये काम करने लगा हूँ, इसमें मज़े बड़े हैं, मेरा जी चाहता है ये कर लूँ, इसमें फ़ायदे बड़े हैं, मैं चाहता हूँ ये कर लूँ, मेरे ख़ानदान के रस्म रवाज भी कहते हैं कि ये काम कर लो वरना नाक कट जाएगी, ये जितने जुमले आप सुनते होंगे ना, नाक कट जाएगी, मैं उनको ज़रा आपके दिमाग में लाना चाहता हूँ इस जुमले के ज़रिए, ये काम कर लो वरना नाक कट जाएगी। दुनिया का फैशन और तौर तरीका कहता हो कि ये काम ज़रूर कर लो वरना निक्कू कहलाओगे, फंडामेंटलिस्ट कहलाओगे, दकियानुसी कहलाओगे, पुराने ख्यालात का हामिल कहलाओगे, मौलवी कहलाओगे। अल्लाह जी मैं ये काम कर लूँ, ए रसूलुल्लाह मैं ये काम कर लूँ, तो जवाब आ जाए नहीं करना। जो शख्स अपनी तमीज़ की कुव्वत के साथ एक तरफ अल्लाह कह रहा है और दूसरी तरफ दिल कह रहा है, एक तरफ अल्लाह कह रहा है दूसरी तरफ दिल कह रहा है, तो किसकी बात मानता अपने दिल की कि अल्लाह की ये तमीज़ अल्लाह ने दे दी है। उस तमीज़ के साथ फैसला कर लेता है कि नहीं मैंने अल्लाह की बात मानी, वो कहता है भाड़ में जाएं मेरे मज़े,
بھاڑ میں جائیں میرے فائدے، نہ مجھے خاندان کے رسم رواج کی پرواہ، نہ مجھے دنیا کے فیشن اور طور طریقوں کی پرواہ، اللہ جی مجھے پرواہ تو صرف آپ کی اور آپ کے حبیب کی۔ کہ آپ ناراض نہ ہو جائیں، آپ ناراض ہو گئے تو آپ کے انعامات سے محروم ہو جاؤں گا، آپ ناراض ہو گئے تو کہیں آپ کی بنائی ہوئی آگ کے اندر نہ میں گرا دیا جاؤں۔ وہ ڈر جاتا ہے، اور کچھ اللہ والوں کا خوف ہوتا ہے کہ اللہ جی اگر میں نے اپنے دل کی بات مان لی یا کسی اور دانشور کی بات مان لی تو کہیں آپ کی نظروں میں نہ گر جاؤں۔ یہ نظروں میں گرنے کا بھی کوئی اللہ والوں کو پتا ہے کہ اس سے کتنا نقصان ہو جاتا۔ اللہ کہیں آپ کی نظروں میں، میں تیرے کملی والے کی نظروں سے میں نہ گر جاؤں، میں ان کاموں کو نہیں کروں گا، میں تو وہ کروں گا جو آپ کہتے ہیں اور آپ کا حبیب کہتا ہے۔ جس نے یہ روش اپنا لی ہے بس وہ متقی ہے، اسے یہ کتاب ہدایت دے دے گی۔ جس نے جتنا جتنا اپنی خواہش کو یا اپنے ہی جیسے لوگوں کی خواہش کو اور دنیا میں پھیلے ہوئے دانشوروں کی خواہش کو اہمیت دی، اللہ اس کے رسول کے مقابلے پہ، اتنا وہ ہدایت یافتہ نہیں ہوگا۔ میں کوئی بات سمجھا سکا جی کھول کے کہ نہیں؟ اللہ کی ایک سنت ہے کہ جب وہ کسی کو ہدایت دیتا ہے ایسا کر لو، وہ اتنا کریم ہے اس کے لیے موافق حالات بھی پیدا کرتا ہے۔ اس کے باوجود کوئی کہے کہ نہیں میں نے تو اپنے دل کی بات ماننی، یا جس کے دماغ میں اللہ اس کے رسول کی اہمیت نہ ہو وہ کہے کہ میں نے فلاں دانشور نے جو بات کہی ہے میں نے اس کی بات مان، پھر اللہ کہتے ہیں کہ میں زبردستی تو تمہیں نہیں کرتا، یہ تو آزاد مرضی کے ساتھ جو آئیں گے ان کے لیے یہ جنت ہے، اپنی آزاد مرضی کے ساتھ جو دوزخ میں جانا چاہیں گے یہ دوزخ ان کے لیے ہے، زبردستی نہ کوئی دوزخ بھیج سکتا ہے نہ زبردستی کوئی جنت بھیج سکتا ہے، آزاد مرضی تمہاری ہے، تم کس کو اہمیت دیتے ہو؟ جتنی جتنی کوئی اہمیت دے گا، جس جس کو دے گا، اتنا ہی وہ مومن یا اتنا ہی وہ کافر ہوگا۔ میں کوئی بات سمجھا سکا کہ نہیں جی؟ اس کتاب سے جتنا مرضی پڑھ لو سمجھ ہی نہیں آئے گی، آ ہی نہیں سکتی۔ پہلے یہ ماننا پڑے گا کہ آخری بات کہنے کا اختیار اور میرے لیے جو ضروری ہے وہ کہنے کا اختیار صرف اللہ کے پاس ہے، محمد رسول اللہ ان کے میسنجر، اور وہ اپنے پاس سے کچھ نہیں کہتے، وما ینتقو عن الہوا، وہ اپنے پاس سے کچھ نہیں کہتے، ان ہوا الا وحی یوحا، وہ تو وحی ہوتی ہے جو ان پہ نازل ہوتی ہے۔ وحی تو کس کا کلام ہوتا ہے؟ وہ تو اللہ کا کلام۔ اور رسول اللہ کو کہا اگر ہماری مرضی کے ہٹ کر کہو ہم تمہیں شہرک سے پکڑ لیں، کہہ ہی نہیں سکتے۔ جب غلطی کرتا ہے، اپنی مرضی کرتا ہے، یا اپنے دل کی بات کو مانتا ہے، یا اپنے گھر والوں کی بات کو مانتا ہے کہ ہمارے خاندان میں ایسا ہوتا ہے، ہاکزا وجدنا ابا آنا، دنیا کا فیشن اور طور طریقہ کہتا ہے، آخر دنیا میں رہ، یہ جملہ سنا ہوگا، آخر دنیا میں بھی تو رہنا ہے نا، دنیا دو دھاری ہے، تو ان سے ڈر کے جس نے ان کی بات مان لی ہے تو اتنی طاقت کے ساتھ اس نے اللہ کو ریجیکٹ کیا ہوا ہے۔ نمازیں بے شک پوری پڑھتا ہو، وہ روزے پورے رکھتا ہو، زکاتیں اور حج کرتا ہو، لیکن اللہ کو یہ اہمیت دے گا تو اس کتاب سے ہدایت پا لے گا۔ بڑی معجزاتی کتاب ہے، اس لیے رسول اللہ نے کہا کہ کائنات کے اندر اتنا بڑا کوئی بت نہیں پوجا گیا جتنا بڑا بت خود انسان کا اپنا نفس میرا جی چاہتا ہے۔ تو یہ سارے کام ہم جو کر رہے ہوتے ہیں اللہ کی مرضی کے خلاف،
अपनी मर्जी से कर रहे होते हैं ना, या हमने अल्लाह की अहमियत, उसके रसूल की अहमियत को पहले भुलाया होता है, किसी माओ, किसी लेनन, किसी मार्क्स, किसी एंजल, किसी फ्राइड, किसी फलां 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 की बात को मानना होता है, गलत कह रहा हूँ जी, उसको अहमियत दी होती है तभी उसकी बात को तस्लीम करते हैं ना। हम आहंगी ना हो तो प्यार नहीं होता। अल्लाह से हम आहंगी हो जाए, उनकी बातों से अच्छी लगनी शुरू हो जाए तो अल्लाह से प्यार हो जाएगा, माओ की बातें अच्छी लगनी शुरू हो जाए तो माओ से प्यार हो जाएगा, अबू लहब से बातें अच्छी लगें तो अबू लहब, अबू जहल से लगें तो अबू जहल तुम्हें अच्छा लगेगा। तो हर दौर के अबू जहल भी मौजूद हैं, अबू लहब भी मौजूद हैं, अबू सुफियान भी मौजूद हैं, उतबा और तैबा भी मौजूद हैं, और हर दौर के अंदर अबू बकर भी मौजूद है, उमर फारूक भी मौजूद है, उस्मान बिन अफान भी मौजूद है। ये तो उस रवैये की बात है। और बार बार अल्लाह समझाते हैं, मौके देते हैं, और बार बार मौके देने के बाद भी दिलों के हाल को कौन जान सकता है। उसने अपना नाम ही रखा अलीम बिज़ाती सुदूर। जब वो दिलों के अंदर परख लेता है कि पता तो अल्लाह को पहले भी होता है, लेकिन उसकी शहादतें पूरी कर लेता है, मौके पूरे दे देता है कि अब इसने वापस नहीं पलटना, तो ख़त्म अल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समिहिम व अला अबसारिहिम गिशाव। मैं कोई बात समझा सक, अब मोहर लगाता है, और जिस पर मोहर लग जाए तो उसे कोई हदायत दे सकता है, ये बात कही गई है। ज़बरदस्ती पकड़ के अल्लाह ताला, ज़बरदस्ती पकड़ के गुमराह नहीं करता। जब आदमी आखिरी हद को पहुंच जाता है कि इसके दिल के अंदर अल्लाह उसके रसूल की अहमियत नहीं रही, यह तो दूसरों को अहमियत देने लगा है। मुझे याद आया कि वो क्यूम निज़ामी ने परसों चौथ एक कालम लिखा, उसने भुट्टो साहब की तारीफ की कि उसने माओ की बात को लेकर चला था और सोशलिज्म के लिए उसने काम करना था, लेकिन वो भी चूंके अंदर का जागीरदार था कर ना सका। अब उसके बेटे को लॉन्च किया जा रहा है कि उसने कल बयान दे दिया है कि मैं अपने बाप के उस रास्ते को पूरा करूँगा, दान नाना के रास्ते को, मैं सोशलिज्म के ऊपर काम करूँगा। कौम पे ऊपर पहले भी एक दफ़ा आफत इसी तरह की आई थी। जो मेरी उम्र के लोग हैं उन्होंने 70 के ज़माने में सुना होगा, सोशलिज्म आवे ही आवे। इस्लाम किसका दीन है? अल्लाह का। और जब कोई नारा लगाता है सोशलिज्म आवे, उसके लिए अपनी कुव्वतें लगाता है, अपनी ताकतें लगाता है, तो अंदर से वो पहले इस्लाम को रिजेक्ट कर चुका होता है। अल्लाह बार बार मौके देता है, उसे आंखें दी कि अल्लाह की आयात को देखे। अल्लाह की दो तरह की आयात है ना, आयात मशहूदा भी और आयात मकरूहा भी, जिनको पढ़ता है इन पे देखे, गौर व फिक्र करे। उसको कान दिए कि हक को सुने, उसको जुबान दी कि हक ही के साथ बात करे, बातल की बात मत करे। वुजू भी इसलिए करवाया जाता है ना कि गलत बात हो गई है, वुजू करता हूं मैं, अपनी जुबान को पाक करता हूं। बार बार ऐसा होता है, वो मौके दे रहा होता है, पाक कर रहा होता है साथ साथ। लेकिन जब कोई बंदा अड़ जाए कि नहीं मैंने तो ऐसा ही करना है, तो फिर वो वक्त का अबू जहल हो। आप अबू जहल के बारे में आपको पता है ना कि रसूलुल्लाह के ज़माने में सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा उसका नाम अबुल हकम था। नाम तो उसका नाम अमर बिन हशाम था, लेकिन लोग उसे अबुल हकम कहते थे, दानिश्वर क्या के बुलाते थे। लेकिन वो अड़ गया,
नहीं माना उन्हें उसने रसूलुल्लाह की बात को, बार बार मौके दिए, आखिर उसका नाम रसूलुल्लाह की जबान से अल्लाह ने क्या निकलवाया है। अब इसके लिए वापसी का रास्ता बंद हो गया। अल्लाह ना करे किसी पर ऐसा मौका आ जाए, अल्लाह ना करे किसी। जी चाहता है एक मिसाल दे दूं, पता नहीं आप लोग दीन की बात करें ना सीधी तो पत्थर ही मारते हैं। मैंने तारीख में पढ़ा रसूलुल्लाह को भी मारे थे, उनसे अच्छी कोई बात कह सकता है, उनका भी मारे थे। आज कोई बात कहे तो कहता है जी इन्हों गल ही नहीं करनी आई है, बदतमीजी ना गल की ता लोगों ने पत्थर मारे। और रसूलुल्लाह से ज़्यादा तमीज़ से कौन बात करेगा, तो पत्थर तो उनको भी मारे थे। कि हक और बातल की लड़ाई अजल से है, उसने क़यामत तक रहना है, उसके बाद तो हक ही हो जाना है ना, फिर तो बातल होना ही नहीं है, बातल तो आए मिट जाने के लिए। और ये भी याद रहे कि बातल सिर्फ उतनी देर तक होता है जब तक हक वाले आ नहीं जाते। खुद रो पौधे ज़मीन से उगते हैं, ये उस वक्त तक रहते हैं जब तक किसान फसल लगाने के लिए आ नहीं जाता। वो आ जाए तो फिर खुद रो पौधे रहते हैं वहाँ, फसल होती। बातल उगता है खुद ब खुद, लेकिन जब हक वाले आ जाते हैं तो वो रह जाती। हाँ, जो अपने आप को अल्लाह से बड़ा समझ ले। मैं मिसाल देता हूँ, अल्लाह ने कहा वातसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीया वला तफर्रकु, बार बार आपने पढ़ा। और हैरत की बात यह है कि मैं आपसे उसका तर्जमा पूछूंगा तो आप बताएंगे कि अल्लाह की रस्सी को मज़बूती से थाम लो और फिरका फिरका ना होना। ये तर्जमा इसलिए किया जाता है कि ये मैट्रिक के कोर्स में भी है, यही आया करीमा इंटर के कोर्स में भी है, यही आया करीमा ग्रेजुएशन में भी है और मास्टर में भी है, और अक्सर इम्तिहान में आती भी है। और दानिश्वरों ने उसका तर्जमा यही किया है कि अल्लाह की रस्सी को मज़बूती से थाम लो और फिरका फिरका, ये उन्होंने तर्जमा किया। लेकिन वो जो कलमा था जमीया के इकट्ठे होकर, ये तर्जमा नहीं करते। उनसे ये जमीया का तर्जमा जो नहीं करवाया वो कहाँ से चला गया? अल्लाह के कहने पे उन्होंने ये तहरीफ की है या कि अपनी मर्जी से की है? अब मैं बता, अच्छा ये बात आसानी से आपको समझ आ गई, वातसिमु कि अल्लाह की रस्सी को थाम लो। एतसमा कहते भी इसको हैं कि अगर कोई किसी को मारने लगे बच्चे को तो वो भाग के जाके माँ की टांगों से जो चिमट जाता है, तमसीली तौर पे इस फेल का नाम आसामा है। वो आतासिम कोशिश करके भाग के जाके चिमट जाओ, जिस तरह वो बच्चा मार से बचने के लिए, शर से बचने के लिए माँ की टांगों से चिमट जाता हो। बिहब्लिल्लाह, अल्लाह की रस्सी। और अल्लाह की रस्सी का कलमा अल्लाह ने ऐसे नहीं छोड़ दिया, अपने हबीब से कहा कि इसकी वजाहत कर दो, तो उन्होंने कहा कि मैं अपने पीछे दो ही चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब है और दूसरी मेरी सुन्नत। यह है वो अल्लाह की रस्सी, इससे चिमट जाओ। क्यों? तुम शैतान जो तुम्हारा अजली दुश्मन है, जिसने तुम्हारे बाप को जन्नत से निकलवाया था, उसके शर से बच जाओगे और उसकी जुर्रियत के शर से बच जाओगे। उसकी जुर्रियत जिन्नों में से भी है और इंसानों में से भी, उनके शर से बच जाओगे। तो हमें उम्मत बन के रहना चाहिए था ना, और वला तफर्रकु पर अमल करते हुए कोई फिरका बनाना चाहिए था? तो फिरका आम आदमी बनाता है कि ये उलमा ही बनाते हैं? उन्हें समझ आ गया कि मुझे देवबंदी और बरेलवी और अहले हदीस और शिया नहीं बनना चाहिए? नहीं आएगी।
अब इस आयत को पढ़िए। जिसको अल्लाह हदायत दे वही हदायत पाने वाला है, और जिसे वो गुमराही में डाल दे, कब डालता है? बार बार मौके देने के बाद भी। और ये उसकी तमसील भी समझाई, जब एक दफ़ा अपनी आज़ाद मर्जी से अल्लाह की मर्ज़ी या उसके हबीब की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ दिल की या किसी दूसरे दानिश्वर की बात मानता है, तो अल्लाह उसके दिल पर एक स्याह धब्बा लगाते हैं। फिर दूसरी दफ़ा करता है, फिर दूसरा धब्बा लगता है, फिर तीसरी दफ़ा ये हरकत करता है, फिर तीसरा धब्बा लगता है, हत्ता कि उसका दिल सारा काला हो जाता है। ये जो काला हो जाता है, अब इस पर मुहर लग गई। कोई बात समझा सका कि नहीं? और जिसका दिल अल्लाह ही स्याह कर दे, उसके अंदर नूर आ सकता है? अगर आ सकता होता तो अल्लाह जल्ला शानू कभी उसके ऊपर स्याही ना मलती, वो स्याह धब्बे ना लगाते उसके ऊपर। अब उसे कहीं से हदायत नहीं मिलेगी। तो गोया यहाँ पे रुक के देखना चाहिए कि अगर मेरी फिक्र के अंदर घर की चार दीवारी में बीवी से मामला करते हुए, वो बच्चों से मामला करते हुए, वो रिश्तेदारों से मामला करते हुए, वो मिल्ली फ़राइज़ अदा करते हुए, वो कौमी फ़राइज़ अदा करते हुए, वो इंसानी हकूक़ अदा करते हुए, अपने फ़राइज़ पूरे करते हुए किसका कहना मानता है? कहीं स्याह धब्बे लग रहे हैं कि नूर अंदर दाखिल हो रहा है? ये देखना किसका काम है? तो और कोई जानबूझ के रिजेक्ट करे कि मैंने अल्लाह के नूर को तो नहीं आने देना, अल्लाह का इल्म तो नूर है ना, अल्लाह का इल्म तो नूर है ना, उसको वो निकाले और अल्लाह से कहे, रहमान से कहे, मेरे जिस्म पर, मेरे दिल पर स्याह धब्बा लगा दे और उसे इसके परवाह ना हो। एक और सवाल पूछूं? वो तो उलमा की बात थी ना, उलमा ने हमें देवबंदी, बरेलवी, अहले हदीस, शिया बनाया। तौबा कर ली उन्होंने? जी नहीं। वो रस्ते निकाल निकाल के बताएंगे कि अल्लाह के रसूल ही तो कहा था बत्तर फिर क्या बनेंगे, कहते हैं या नहीं कहते? अपनी बुराई का जवाब अल्लाह के खिलाफ मुहाज बनाते हैं। वो तो कहा जब अल्लाह उसके रसूल की बात को नहीं मानोगे तो बदतर नहीं, फिर बहुत ज्यादा फिरका फिरका हो जाओगे। वो तो ये बात थी। तो हमने जब से अल्लाह उसके रसूल की बात को छोड़ा, फिरका फिरका नहीं हो गए? और कौमी लेवल पर भी मैं और आप तो वो कौम हैं जिन्होंने पाकिस्तान का मतलब क्या कहा था, अल्लाह के अलावा कोई इलाह नहीं, उसका कहना मानना है, इलाही का कहना माना जाता है ना, वही मबूद होता है ना जिसके आगे सर को झुकाया जाता है, जिसका कहा माना जाता है, वो तो वही था। और ज़बान से भी इकरार किया, लेकर रहेंगे पाकिस्तान, देना पड़ेगा पाकिस्तान, बट करेगा हिंदुस्तान, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, यही नारा था 47 से लेकर अब तक। ला इलाहा इल्लल्लाह वाला पाकिस्तान बनाया? और कितने इलेक्शंस में आपने बकायदा इस्लाम की आवाज़ को रिजेक्ट किया है? किया है या नहीं किया? क्या आप कह सकते हैं कि इस्लाम वाले मरगे हुए थे, वो खड़े ही नहीं हो रहे थे? वो तो हारने के बावजूद हर दफा खड़े हो जाते और आपके ताने सुनते हैं, एडे बशर्म ने हर बारी हार देने फिर आ जाते। वो तो अल्लाह के हुक्म से खड़े होते हैं, रिजेक्ट उन्हें कौन कर रहा है? हर दफा काला धब्बा लगता है, कहीं ऐसा ना हो कि दिल सारा काला। तभी तो मौका आना चाहिए वापस आने। हदायत किसके पास है?
उनसे पूछा करो, अपनी अकल को अकल कुल बनाकर इससे मत पूछा करो। हिदायत किसके पास है? वही देता है जिसने जो चीज बनाई हो, उसी को पता है कि मैंने इसको किस तरह कारामत बनाना है और इसकी तबाही का सबब क्या होगा। और रहीम करीम अल्लाह तो उससे बचाता है जो तबाही का सबब है, और बताता कि तुम्हारे बाप को भी इसी शैतान ने निकाला था और उसकी जुर्रियत के अंदर शयातिन जिन्नी वल इंस दोनों लफ्ज इस्तेमाल किए हैं। और शयातिन जिन जो है वो तो बड़े कमज़ोर हैं जिन्होंने हज़रत आदम को निकाला था। शयातिन जिन जो है वो तो रमज़ान में बंद हो जाते हैं ना, शयातिन इंस तो रमज़ान में भी बंद नहीं होते। टीवी पे आपने देखा होगा क्या हरकतें करते हैं, आपके मोबाइल में वो चीज़ें जो भेजते हैं वो कौन है? इंसानों की बनाई हुई है ना, जिन्होंने नहीं बना के भेजी, कसम खा के आपको कहता हूं। जिसको अल्लाह हदायत दे वही हदायत पाने वाला है, और जिसे वो गुमराही में डाल दे तो ऐसे लोगों के लिए कोई हामी और नासर नहीं है, कोई मददगार नहीं है सिवाय उस एक हस्ती। आज तो जी आधी आयत ही हो सकी है, तो मैं जल्दी से कोशिश करता हूँ कि इसको मुकम्मल कर लें। وَنَحْشُرُهُمْ حشر نشر کا کلمہ تو اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں، حاشرہ اس نے اس کو جمع کیا، یحشرو وہ جمع کرتا ہے یا کرے گا، تحشرو احشرو اور نحشرو اللہ جل شانہ پورے پروٹوکول کے ساتھ اپنے لیے کہتے ہیں نحشرو، شہنشاہ بن کے اللہ کہہ رہے ہیں ہم جمع کرتے ہیں یا کریں گے، ہم ان سب کو، ان کو جمع کریں گے ہم روز قیامت، جو ہدایت اللہ سے لینے کی بجائے کبھی اپنی مرضی سے لیتے ہیں، اپنی مرضی کو سجدہ کرتے ہیں، کبھی دوسرے دانشوروں کی سجدہ کر دیتے ہیں، ان کا کہا مان جاتے ہیں، ان کو اکٹھا کریں گے یوم القیامہ، یوم کا کلمہ بھی ہماری زبان میں استعمال ہوتا ہے، قیامت کا کلمہ بھی، یہ گول تے کے ساتھ لکھی ہوئی ہے، ہم کھلی تے کے ساتھ لکھتے ہیں قیامت، پہلا نکرہ ہے دوسرا معرفہ ہے، ترجمہ کرتے ہوئے کیا کریں گے، کہا کہ ایک ہی کا اضافہ کریں گے، یوم القیامہ روز قیامت، قیامت کے دن، علی وجوہہم ہم ان کو اکٹھا کریں گے ان کے چہروں کے بل، یعنی ان کے چہرے زمین کی طرف ہوں گے اور ان کے سیٹیں گے، اومین ان کی دو زبریں لگا کر ایک الف کا اضافہ کیا ہے، آما تو کہتے ہیں نا اندھے کو، ان کی حالت یہ ہوگی کہ وہ اندھے ہوں گے، کیوں اندھے ہوں گے، وہ سیاہ دھبے لگ لگ کے انہوں نے اپنے آپ نے دلوں پر مہرے لگا لی ہوں گی، اب حق انہیں دکھائی دے گا ہی نہیں۔ سنیے ذرا، ایک زمانہ تھا ابو جہل کہتا تھا جب اس سے کسی نے پوچھا یہ محمد جو بات کہتے ہیں ٹھیک ہے، اس نے کہا رب کعبہ سچ کہتا ہے، رب کعبہ وہ سچ کہتا ہے، کہا اچھا تو پھر اس کے ہاتھ پہ بیعت کر لیں، کہتے تمہارا دماغ خراب ہو گیا، میں پڑھا لکھا وہ ان پڑھ، میں سردار اور وہ ایک یتیم، میں رشتے میں چچا وہ بھتیجا، تمہارا دماغ خراب ہے، کبھی سوچا ہے تم نے کہ بھتیجے کے ہاتھ پہ چچا بیعت کر لے، سردار ایک یتیم کے ہاتھ پہ بیعت کر لے، ایک پڑھا لکھا انسان جو کہ ابل حکم کہلاتا ہے، ایک در یتیم کے ہاتھ پر، ایک ان پڑھ کے ہاتھ پر جس نے ایک لفظ نہیں پڑھا ہوا اس کے ہاتھ پر بیعت کر لے۔ اس نے اپنی عقل کو جب سجدہ کر دیا اور اللہ نے بھی دیکھ لیا
कि बार बार समझाने के बाद रसूलुल्लाह दुआ कर रहे हैं, ये ज़रा गौर से सुनिए, रसूलुल्लाह दुआ कर रहे हैं उसके लिए कि अहदल उमरैन से सलाम को तकबीयत दे, उनमें एक उमर बिन ख़ताब हैं, दूसरा अमर बिन हिशाम, यही अबू जहल। अल्लाह ने उनके हक में दुआ कबूल कर ली, इसके हक में दुआ कबूल क्यों? रसूलुल्लाह दुआ कर रहे हैं यार, रसूलुल्लाह की दुआ भी उसके हक में कबूल ना हो सकी। अगर आप अपनी मर्जी करेंगे या दूसरों की मर्जी को अल्लाह के मुकाबले पर ले आएंगे तो मेरा रब कभी माफ नहीं करेगा। अंदर की रोशनियां जो हैं वो भी गुम हो जाएंगी और जहालत वाले आप हो जाएंगे। जिस तरह बदर से पहले किसी ने उमर अबू जहल को, जो दानिश्वर था, बल हकम था, अब अबू जहल हो चुका था, उसको तवाफ़े काबा पे देखा, उसने तवाफ़े काबा में गुलाफ़े काबा को पकड़ा और रोते हुए ये जुमला कहा कि रब्बे काबा, अगर मैं सच्चा हूँ तो मोहम्मद को मौत दे, और मोहम्मद सच्चे हैं तो मुझे मौत दे। कल तक जो अंदर रोशनी थी वो भी ख़त्म हो गई। कल तक तो कह रहा था ना, हाँ कहते तो सच, तकब्बर सामने सिर्फ आया हुआ था। ऐसे शख्स को कोई भी हिदायत मिल सकती है? तहम्मुद से कम है? 76 सालों से हम अल्लाह के दीन को रिजेक्ट कर रहे हैं, दिल के अंदर भी चौधरी वडेरा खाकान बसा हुआ है, बाप के बाद बेटा और बाप के बाद बेटी हुक्मरान होगी, यही बसा हुआ है। ये अल्लाह के हुक्म के हक में था कि मुखालिफ है? सोचे से कर क्या रहे हैं हम, 76 साल से रिजेक्ट कर रहे हैं। अकल कहीं और रख दी है, ये तो जिसने बनाई थी उसकी मर्जी के मुताबिक चलनी थी ना, बनाया तो अल्लाह ने था, माओ ने तो नहीं बनाई थी ना, लेनिन मार्क्स एंजल ने तो नहीं ना बनाई थी, रूसो ने तो नहीं बना दी थी, अल्लाह ही की अकल को किसी और के हवाले कर दिया तुमने। और जब हम बुकमन ना अल्लाह की आयात को देखते हैं ना अल्लाह की आयात को सुनते हैं, ना अल्लाह की आयात और हक के साथ बात करते हैं, वो गूंगे भी हैं और बेहतर। तुम चूंकि दुनिया के अंदर हमने अल्लाह उसके रसूल की मर्जी को पसे पुश डाला होगा ना, इन आँखों से हक को शनास किया होगा, ना हक को पहचाना होगा, ना हक को देखा होगा, ना अपनी इस जबान से हक गोई की होगी, ना इन कानों से हक को सुना होगा। जहाँ हक की बात होती है वहाँ से निकल जाते हैं। अगर मौली साहब जुमे वाले दिन 10 मिनट ज़्यादा कर दे, 10 मिनट तो मेरे मुंह से निकल गया, 2 मिनट ज़्यादा कर दें, घड़ियाँ देखने लग जाते हैं और टीवी पे ड्रामा देखते हुए कितना वक्त लगाते हैं, सोचिए ज़रा। तो ऐसे लोगों को अल्लाह घसीटते हुए लेकर जाएंगे मुंह के बल, इस तरह के वो उस दिन अंधे भी होंगे, बहरे भी होंगे, गूंगे भी होंगे। एक और जगह पर है, यौमा युसहबून फिन नारी अला वजूहिहिम, इन्हें आग के अंदर खींचते हुए इसी तरह ले जाएंगे, युसहबून। अपने देखिए जरा क्या हालात होने वाले। मावा हूँ, मल जाओ, मावा भी उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, पनागा। तुमने अल्लाह उसके रसूल की बात को साथ तो नहीं चिमटे, उसे मल जाओ मावा नहीं माना, तो अब सुन लो मल जाओ मावा क्या है। फिर मावा हूँ तुम्हारी पनागा, अब क्या है? जहन्नम।
जहन्नम का कलमा भी उर्दू में ऐसे ही बोलते हैं, और जहन्नम के बारे में उन्हें तशरीह करने की भी ज़रूरत नहीं, वहाँ पे क्या क्या कुछ होगा वो आपने सारी उम्र सुना है। वो इतने हम हो गए हैं कि सारी उम्र सुन सुन के भी अब उसकी परवाह ही नहीं रही। कुल्लमा कुल्लमा जब भी, खबत खे बे हमजा से ये कलमा निकलता बनता है, खा बा हमजा, ता तो मोनस के लिए आ गया, चूँकि आग की बात हो रही है तो ता तो उस आग अरबी में मोनस है इसलिए ता आ गया। असल में कलमा क्या है जी? खबा फतहा यफ्तहु, खबा यकबाउ, इसका माजी मुजारे है। खबत इसका मतलब होता है धीमा हो जाना, मिट जाना, बुझ जाना, ख़त्म हो जाना, इन सारे मानों में इस्तेमाल है, छुप जाना असल में इसके माने। जो आग जलाई गई हुई है उसमें अगर वो कम हो जाएगी या धीमी पड़ जाएगी या छुप जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, जब भी ऐसा होगा ज़िदनाहुम, हम उसे फिर बढ़ा देंगे। बढ़ाने वाली हस्ती कौन है? रहमान, जिसका नाम अल जब्बार और अल कहार है, जिसका नाम जुल इंतकाम है, वो रहमान बढ़ा देगा। सईरा, उस आग के शोलों को भड़काना, उसके आग के शोलों को वो भड़का देगा। जिसको अल्लाह हदायत दे वही हदायत पाने वाला है, और जिसे वो गुमराही में डाल दे तो उसके सिवा, ये अल्लाह नहीं गुमराही में डालते, जब तक इंसान मिन्नते तरले पे नहीं उतरा था मुझे तो गुमराह कर दे, उसका तसलसल का अमल एक एक नुक्ता लगता जाता है फिर दिल स्याह होता, नहीं माफ़ी मांगता। वरना तो इधर गलती की, इधर आपने माफ़ी मांगी, तो आपके ज़िम्मे तो कुछ रहा नहीं, दिल का नुक्ता साफ कर दिया अल्लाह ने। वैसे हम कई दफ़ा अजीज़ मियां कवाल के साथ मिलकर तोबा तोबा की राट लगाते हैं, वो तोबा नहीं है, पेशेमानी तो हो कि मैंने गलती की, किसके हुजूर की, आइंदा ना करने का अहद समीम तो हो, उसके बदले में नेक अमाल करने का फैसला तो आपका हो, तब वो स्याही मिटेगी, ऐसे नहीं मिटेगी। उसके सिवा ऐसे लोगों के लिए तो कोई हामी और नासर नहीं पा सकता, इन लोगों को हम क्यामत के रोज अंधे मुंह खींच के लाएंगे। किस तरह? अंधे गूंगे और बहरे होंगे, उनका ठिकाना जहन्नम है। जब कभी इसकी आग धीमी होने लगेगी हम उसे और भड़का देंगे, इसे और भड़का देंगे। मैंने कोशिश किया कम से कम आयत 97 तक तो मुकम्मल हो जाए, वरना ये सारी बातें चाहते हैं कि इसकी पिक्चराइजेशन ज़रूर कर दी जाए, लेकिन आप सब उम्र से अल्लाह की बात अगर आ गई है तो किसी और की तशरीह की ज़रूरत रह जाती है। ये अल्लाह के यहाँ ऐसा नहीं है कि आपने नेकी की तो उसकी कदर नहीं होगी, ऐसा नहीं है कि बुराई की तो उसकी पकड़ ना होगी, लेकिन वो कहता है अगर बुराई की है तो माफ़ी मांग लो तो मिटा देंगे। और बसा औकात मायूसी भी इंसान को गुनाह की तरफ रखती है, तो उसके लिए मैं अर्ज़ करूं कि आप इतने गुनाह कर नहीं सकते जितना मेरा अल्लाह माफ़ कर सकता, आप गुनाह करने की इतनी सलाहियत ही नहीं रखते जितना मेरे अल्लाह के पास सलाहियत उसको माफ़ करने की। माफ़ी तो मांग के देखें, एकदम पलटने का मौका है, ये सांस आ रहा है ना तो ये ऐलान करना है कि अभी तौबा का मौका है, और जिस दिन ये सांस रुकेगा
तौबा का मौका रह जाएगा? नहीं। वरना फिरौन ने भी तो कहा था ना कि मैं रब मूसा पर ही मान लाता हूँ, तो अल्लाह ने कहा अलान अब नहीं, अब नहीं, वक्त गुजर गया। अल्लाह मेरा और आपका हामी व नासिर रहे, मेरी सोच का भी हामी व नासिर रहे, मेरे ईमान का भी हामी व नासिर रहे, मेरे अमाल का भी हामी व नासिर रहे। अल्लाह मुझे अपनी पनाह में लेकर अपने पास ला लिया, शैतान मर्दूद से हमें बचा के रखे, और अल्लाह उन्हीं को बचाता है जो बचने की खुद कोशिश करते हो, खुद कोशिश करते। इन आयात को एक दफ़ा फिर तलावत खुद कीजिए, अरबी मुबीन पढ़ते हुए देखिए क्या बात पूरी अंदर उतर रही है, क्या ये उर्दू के सांचे में ढलती गई हैं इबारतें। अगर बात समझ आनी शुरू हो गई तो अल्हम्दुलिल्लाह, यही हमारा हदफ है और यह हदफ पूरा हो गया। अल्लाह मेरा और आपका हामी व नासिर।